Hello everyone and welcome to our channel VSA Academy. In this video, I'm going to start daily current affairs of 7th June 2022. But before starting this session, if you have not subscribed our channel, then subscribe it and press the bell icon for further notifications. So let's start with first question. International Day of Innocent Children Victims 2022 is observed on which date across the globe? इसका राइट आंसर है बी, दैट इज़ 4 जून। और इसे ऑब्जर्व किया जाता है सो दैट लोग इस बात को जाने कि दुनिया भर के जितने भी बच्चे हैं, चिल्ड्रन हैं, उन्हें इंटेंशनली अनइंटेंशनली जो अग्रेशन से गुज़र रहे हैं, स्पेशली वो चिल्ड्रन जो फिज़िकली और मेंटल अब्यूज़ से सफ़र हुए हैं, तो इन सब सिनेरियो के बारे में अवेयरनेस बढ़ाना ये इस इंटरनेशनल डे ऑफ इनोसेंट चिल्ड्रन विक्टिम्स डे का एम है। तो इसे 4 जून 2022 को ऑब्जर्व किया गया। Which of the following state government launched ACB 14,400 to register complaint of corrupt officials? इसका राइट आंसर है सी, दैट इज आंध्र प्रदेश। और ये ACB 14400 एक ऐप का नाम है टू स्टॉप करप्शन इन गवर्नमेंट ऑफिसर्स रिलेटेड टू वर्क्स। सो होगा क्या इस ऐप से कि पीपल कैन फाइल देयर कंप्लेंट्स, मतलब जो करप्टेड ऑफिशियल्स है उनकी कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं विथ प्रूफ। और ये ऐप बनाया है आंध्र प्रदेश के एंटी करप्शन ब्यूरो दैट इज़ ACB ने, मतलब ये ACB स्टैंड्स फॉर एंटी करप्शन ब्यूरो। सो आंध्र प्रदेश ने इसे लॉन्च किया है। विच ऑफ द फॉलोइंग मिनिस्ट्री लॉन्च्ड श्रेष्ठ स्कीम? इसका राइट आंसर है सी, दैट इज मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट। और श्रेष्ठ स्टैंड्स फॉर स्कीम फॉर रेसिडेंशियल एजुकेशन फॉर स्टूडेंट्स इन हाई स्कूल्स इन टारगेटेड एरियाज। और ये नोएडा उत्तर प्रदेश में लॉन्च किया गया है। किस लिए? सो दैट ऐसे कम्युनिटी के जो स्टूडेंट्स हैं जिनकी पेरेंट्स की इनकम लेस दैन ₹2.5 लाख है, 5 लाख पर एनम है, वो क्लास 9 टू क्लास 12 तक हाई क्वालिटी एजुकेशन फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। और हमारे मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट मिनिस्टर है मिस्टर वीरेंद्र कुमार। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Who among the following has become the richest man in Asia Bloomberg Billionaire Index? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज मुकेश अंबानी। सो ये रिपोर्ट 3 जून को रिलीज़ हुई है जिसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के CMD दैट इज़ मुकेश अंबानी फर्स्ट रैंक पर है इन एशिया और इन्होंने सरपास किया है गौतम अदानी को। सो मिस्टर मुकेश अंबानी की नेटवर्थ है USD 99.7 बिलियन और गौतम अदानी जी की नेटवर्थ है USD 98.7 बिलियन। इसी के साथ मुकेश अंबानी की वर्ल्ड्स रिचेस्ट मैन में रैंकिंग है 8 और गौतम अदानी की रैंक है 9। और अगर वर्ल्ड्स रिचेस्ट रैंकिंग में देखना है तो इसमें नंबर 1 रैंक पर है एलोन मस्क जो कि टेस्ला के CEO है। इसके बाद है जेफ बेजोस, देन है बर्नार्ड अर्नोल्ड। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Which of the following states signed agreement with India Post Payment Bank for pensioners digital life certificate? इसका राइट आंसर है बी, दैट इज तमिलनाडु। सो इसके अंडर पोस्टल डिपार्टमेंट जो है वो लाइफ सर्टिफिकेट कलेक्ट करेंगे फ्रॉम पेंशनर्स थ्रू डोर स्टेप। और India Post Payment Bank will render doorstep services at a cost of ₹70 per digital life certificate। और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक
2018 में लॉन्च किया गया था। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वो अमंग द फॉलोइंग इज द विनर ऑफ संगीता कलानिधि अवार्ड्स 2022? इसका राइट आंसर है GJR कृष्णन एंड GJR विजय लक्ष्मी, दैट इज बोथ A एंड B। सो ये संगीता कलानिधि जो है ये 1942 में इस्टेब्लिश किया गया था। और इसके अलावा TTK अवार्ड में AV आनंद ये विनर है। और इसी के साथ नृत्य कलानिधि अवार्ड में जो डांसिंग के लिए दिया जाता है, तो नृत्य कलानिधि अवार्ड में ब्राघा बेसल ये विनर है। सो संगीता कलानिधि अवार्ड 2022 के विनर है JJR कृष्णन एंड GJR विजय लक्ष्मी, दैट इज बोथ A एंड B। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Who among the following has been appointed by Delhi election body as state icon? इसका राइट आंसर है E, that is यश। Which of the following organization released the report about India's digital payments? इसका राइट आंसर है BCG report and PhonePe, that is both A and B। सो इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2026 तक इंडियाज़ डिजिटल पेमेंट्स $10 ट्रिलियन तक पहुंच सकते हैं। मतलब ये डिजिटल पेमेंट्स 2026 तक 3-fold इंक्रीज हो सकती है, दैट इज़ फ्रॉम $3 to $10 ट्रिलियन। तो ये है सिर्फ डिजिटल पेमेंट्स की बात, मतलब नॉन कैश पेमेंट्स की बात। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग फर्म लॉन्च्ड इंडियाज फर्स्ट बैंकिंग मेटावर्स? इसका राइट आंसर है Kia.ai। ये मुंबई की फिनटेक कंपनी है और इन्होंने इंडियाज फर्स्ट बैंकिंग मेटावर्स दैट इज़ कियावर्स लॉन्च किया है। कियावर्स ये नाम है इस प्लेटफॉर्म का और NBFC और बैंक्स इसे ऑपरेट करेंगे इस वर्चुअल ट्रांजैक्शंस को बूस्ट करने के लिए। तो इंडियाज़ फर्स्ट बैंकिंग मेटावर्स जो है वो Kia.ai ये फिनटेक कंपनी ने लॉन्च किया है। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग पोर्टल हैज़ बीन लॉन्च्ड बाय गवर्नमेंट फॉर क्रेडिट लिंक्ड गवर्नमेंट स्कीम्स? इसका राइट आंसर है D, दैट इज़ जन समर्थ पोर्टल, जिससे बेनिफिशरीज डायरेक्टली लेंडर्स से कनेक्ट हो सकते हैं। और ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स का आइकॉनिक वीक सेलिब्रेशन है। और इसी ओकेजन पे गवर्नमेंट ने ₹1, ₹2, 5, 10 एंड 20 के कॉइन्स की स्पेशल सीरीज़ भी लॉन्च की है। सो जनसमर्थ पोर्टल हैज़ बीन लॉन्च्ड बाय गवर्नमेंट फॉर क्रेडिट लिंक्ड गवर्नमेंट स्कीम्स। तो ये थे आज के हमारे 7 जून 2022 के करंट अफेयर्स। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।